चलिए मारुति सुजुकी के नेक्सा सर्विस सेंटर में जहां हम कॉस्मोस लैक का नया मास्टर मैकेनिक रेंज ट्राई करने वाले हैं। आज हम एंटी ग्रेवल यानी कि अंडर बॉडी कोट पे फोकस करेंगे जो अब काले रंग में उपलब्ध है। इसमें क्या खास है ये जानने के लिए देखिए। ये गाड़ियों के नीचे की रक्षा के लिए विशेष बना है, स्पेशली हमारे बरसातों में। लंबे समय तक टिकाओ, गाड़ी को हमेशा नया जैसे दिखाओ। यूरोप में बना है तो इसकी क्वालिटी और भी बेहतर है। अपनी गाड़ी की रक्षा करने के लिए कॉस्मोस लैक का एंटी ग्रेवल यूज कीजिए।